हेलो एवरीवन, वेलकम टू मम्माज केयर चैनल। आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हम कैसे अजवाइन और लहसुन का इस्तेमाल करके छोटे बच्चों की सर्दी खांसी का घर पर ही इलाज कर सकते हैं। इसे कैसे बनाते हैं, इसका उपयोग कैसे किया जाता है, हम इस वीडियो में जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए होंगे 2 चम्मच अजवाइन के, 2 से 3 पीसेस लहसुन के, एक साफ कॉटन या फिर आप एक साफ रुमाल ले सकते हैं। इसको बनाने के लिए सबसे पहले आपने जो 2 चम्मच अजवाइन के लिए है उसे एक तवे पे भूनने के लिए डालना है। और जो लहसुन के 2 से 3 पीसेस लिए हैं उसे आपने छोटे छोटे पीसेस करके इसमें साथ में ही डाल देना है और इसको आपने भूनना है। आपने इसको तब तक भूनना है जब तक कि इसमें से एक हल्की हल्की खुशबू नहीं आने लगेगी। आपने इसको लगातार चलाते रहना है। ध्यान रखिएगा कि आपने इस अजवाइन को जलाना नहीं है। इसको चलाते रहिएगा जब तक कि ये अच्छे से रोस्ट ना हो जाए। इसमें हल्की हल्की फ्रेग्रेंस आने लगेगी। आप देख सकते हैं इसका हल्का हल्का कलर भी चेंज होने लगेगा और ये अच्छे से जब तक भुन जाएगी इसमें हल्का हल्का धुआं आने लगेगा, तो आप समझ जाइएगा कि ये होने लगी है। अजवाइन बहुत ही अच्छी होती है बच्चों के सर्दी और खांसी को ठीक करने के लिए, और लहसुन तो बहुत ही अच्छा है, ये आप सब जानते हैं। आप देख सकते हैं कि इस अजवाइन का कलर एकदम चेंज हो गया है और ये भुन गई है, अच्छे से रोस्ट हो गई है। मैंने इस अजवाइन और लहसुन को भून लिया है। अब मैं इसे एक साफ रुमाल में ट्रांसफर कर दूंगी। ऐसे करके आपने अपने कॉटन पे या फिर रुमाल पे डाल देना है और इसको ऐसे करके इसकी आपने बनानी है पोटली, और इसे एक रबड़ से सिक्योर कर देना है अच्छे से टाइटली। इसको अच्छे से टाइट करके बांधिएगा ताकि ये अजवाइन गिरे ना। इस अजवाइन की पोटली को आपने इस्तेमाल कैसे करना है, इसको इस्तेमाल करने से पहले सबसे पहले आपने ये चेक करना है कि ये अजवाइन की पोटली बहुत ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए। आपने इसको अपने हाथ पे हल्के हाथ से प्रेस करके देखना है, टच करके देखना है कि ये ज़्यादा गर्म नहीं है। इसके बाद आपने इसे अपने बच्चे की जो छाती है वहाँ पे हल्के हाथों से प्रेस करना है। उससे अच्छे से इसका अजवाइन का और लहसुन का सेक दीजिए, जिससे कि बच्चे की जो खांसी है वो धीरे धीरे ठीक होगी। आपने इसको बच्चे के नाक के आसपास भी घुमाते रहना है ताकि बच्चे को जो सांस लेने में जो भी प्रॉब्लम हो रही है सर्दी खांसी की वजह से वो ठीक हो जाए। इसके बाद आपने इस पोटली को बच्चे के सर के आसपास भी प्रेस करना है, हल्के हाथों से ही प्रेस कीजिएगा। जो बच्चे का जो तालू होता है खासकर वहाँ पे आप इस पोटली को उसको प्रेस कीजिए। ये जो अजवाइन की पोटली है बच्चे को जब सर्दी खांसी हुई है यानी कि जब पहला दिन है तो आप इस अजवाइन की पोटली का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि ये बहुत अच्छे से असर करती है। अगर आपके बच्चे को बहुत ज़्यादा सर्दी खांसी हो रखी है तो आप इमीडिएटली डॉक्टर को कांटेक्ट कीजिए, क्योंकि ये जो होम रेमेडीज होती हैं ये स्टार्टिंग में ही असर करती हैं और हल्की फुल्की सर्दी खांसी में ही असर करती है।
आप इस अजवाइन की पोटली का इस्तेमाल 2 से 3 बार कर सकते हैं। जब ये ठंडी हो जाए तो इसे दोबारा आप तवे पे गर्म कीजिए और इसे इस्तेमाल कीजिए। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को एक लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा ताकि आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशंस आपको मिलती रहे। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।